इसीलिए आपको कोला सुपर डीप बोरहोल के बारे में जानना चाहिए। धरती का सबसे गहरा इंसान का बनाया हुआ गड्ढा और उसके अंदर रिकॉर्ड हुई अजीब आवाजें खोदने के लिए तैयार है। 1970 के दशक में रूसी वैज्ञानिकों ने कोला सुपर डीप बोरहोल की ड्रिलिंग शुरू की। उनका लक्ष्य धरती के कोर तक पहुंचना। उन्होंने 12 किलोमीटर से ज्यादा ड्रिल किया, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई से भी ज्यादा गहरा। लेकिन फिर चीजें अजीब हो गई। उन्हें नीचे से अजीब आवाजें आने लगी। कुछ कहते हैं चीखें, दूसरे कहते हैं कि यह सिर्फ चट्टान का हिलना है। आज बोरहोल सील है, लेकिन उसके रहस्य अभी भी हर जगह जंगली थ्योरीज को जन्म देते हैं। क्या आप धरती के अंदर गहराई में क्या है उसे सुनने की हिम्मत करेंगे?